A very good morning to all of you. Today we are going to start with Narmada Bachao Andolan. It was a mega scale development project in the southern India, and across the three states of India, Maharashtra, Gujarat and Madhya Pradesh, various big dams and small dams were to be made under this project. This project consisted of 30 big dams, 135 medium-sized dams, and around 3,000 small dams were to be constructed on River Narmada. And there were two projects here, Sardar Sarovar project in Gujarat and Narmada Sagar project in Madhya Pradesh. Multi-purpose dam project CA. But Narmada Bachao Andolan ek ajehi movement si, ek ajehi movement si, its main purpose was to save Narmada, and it was opposing the construction of these dams and questioned the nature of ongoing development projects in the country, because the main purpose of the main purpose which was given to the people, that was various functions were there, various purposes were solved under this mega scale dam. The first function or the first benefit of these mega project was availability of drinking water. Is to kede kede fayde si, lokan nu drinking water provide hona si, water for irrigation and electricity was to be generated. Increase in the agricultural production, oh production jehdi ki bahut ghat ho rahi si, is project de through bahut zyada production vadhan de chances si. Moreover, the main problem of these three states, that was the control of effective flood and drought control. Bahut zyada floods aande si, kai thaan sukha peh janda si, is region de vich ohda vi control ho jana si is मेगा स्केल प्रोजेक्ट के द्वारा. बट इट वॉज अ डेवलपमेंट प्रोजेक्ट एंड अंडर दिस द कंस्ट्रक्शन ऑफ द डैम ऑफ 245 विलेजेस ऑफ द स्टेट्स वर एक्सपेक्टेड टू बी सबमर्ज्ड एंड रीलोकेशन ऑफ अबाउट 2.5 लाख पीपल फ्रॉम दीज विलेजेस. बट क्वेश्चन ये सब तो वड्डा सी कि 245 पिंडां दे लोकां नूं सबमर्ज किया जाना सी, उन्होंने उठा के नवी थां ते वसाया जाना सी. सो जो इशू सी रीलोकेशन दा, प्रॉपर रीहैबिलिटेशन दा इस प्रोजेक्ट दे, तो इट वॉज रेज्ड बाय द लोकल एक्टिविस्ट ग्रुप्स. जिहड़े लोकल एक्टिविस्ट ग्रुप्स ने, उन्होंने ये डिमांड की थी कि लोगों की प्रॉपर रीहैबिलिटेशन होवे, मुड़ वसेबा हो, उन्होंने नवी थां ते वसाउण दी कोशिश सरकार करे and relocation onanu kithe locate kita jayega. And it was around the year of 1988-89 that the issues crystallized under the banner of Narmada Bachao Andolan, and it was a loose collective of local voluntary organization. Local voluntary organizations hi si jinhane pehli wari demand kiti ki lokan di relocation hove, inna di proper rehabilitation hove, inj na hove कि सरकार 245 विलेजेस दे लोकां दो दे नाल उन्हां दो कोलों जमीन लै ले, उन्हां दे एरियाज लै ले ते नवीं थां ते उन्हां नूं ना वसाए. देयर वर सर्टन डिबेट्स एंड स्ट्रगल्स दैट वर प्रेवलेंट इन दिस टाइम. इट डिमांडेड दैट देयर शुड बी कॉस्ट बेनिफिट एनालिसिस ऑफ मेजर डेवलपमेंट प्रोजेक्ट्स इन द कंट्री. And public interest in a democracy should be at the peak. Lokan de fayde di gal democracy de vich sab to agge rakhi jani chahidi hai. The social cost included inna lokan nu forced settlement, jehde ki project affected people hai, unna di forced settlement bilkul nahi honi chahidi, aur na hi unna di jehda livelihood hai ohnu loss hona chahida hai, na hi unna di culture da लॉस होना चाहिए है, ना ही इकोलॉजिकल रिसोर्सिस डिप्लीट किया जाना चाहिए है. मोरओवर दिस मूवमेंट ऑलसो क्वेश्चन द नेचर ऑफ डिसीजन मेकिंग प्रोसेसेस दैट गो इन द मेकिंग ऑफ मेगा स्केल डेवलपमेंट प्रोजेक्ट्स. डेवलपमेंट प्रोजेक्ट्स की असी
स्टार्टिंग ते कर देने हाँ, लेकिन ये विच लोकां दा बहुत ज़्यादा लॉस हुंदा है। लोकल कम्यूनिटीज मस्ट हैव अ से इन दीस डिसीजनस। जिहड़ी लोकल आम दलित्स हैं या फिर आम विलेजर्स हैं, उन्हां नूं पूरा अधिकार होना चाहिए है इन डिसीजनस दे विच, क्योंकि उन्हां दे विलेजर्स सफर कर रहे ने। And they should also have effective control over natural resources like water, land and forest. जेड़े areas दे water है, land है, forest है, ये सारे areas नूं जान के इन्हां सारे areas दे उत्ते आम local residents दा पूरा पूरा control होना चाहिदा है। Arguments से agitations movement दे फेवर दे विच काफ़ी ज़्यादा उठियाँ। एंड देर वॉज ऑपोजिशन इन द स्टेट्स ऑल्सो दैट दोज स्पेशली इन गुजरात। एट द सेम टाइम द पॉइंट अबाउट राइट टू रिहैबिलिटेशन हैज़ बीन रिकॉग्नाइज बाय द गवर्नमेंट एंड द जुडिशरी। और दूसरी तरफ जेडे कि जुडिशरी ने भी मनिया ते गवर्नमेंट ने भी मनिया दैट रिहैबिलिटेशन होनी चाहिए है सारे सारे विलेजर्स की। सो 2003 दे विच एक कंप्रहेंसिव नैशनल रिहैबिलिटेशन पॉलिसी फॉर्म की गई गवर्नमेंट के द्वारा। एंड दिस वॉज सीन एज वन ऑफ द अचीवमेंट ऑफ द मूवमेंट ऑफ नर्मदा बचाओ आंदोलन। नर्मदा बचाओ आंदोलन की एक बहुत वड्डी अचीवमेंट असी मानने हाँ, जिहड़ी 2003 दे विच पॉलिसी फ्रेम अप की गई, पॉलिसी चलाई गई, पॉलिसी फॉर्म की गई गवर्नमेंट द्वारा। इस दे अंडर लोगों नूं प्रॉपर उन्हों की रिहैबिलिटेशन करवाई जाएगी गवर्नमेंट के द्वारा। एंड दिस वॉज वन ऑफ द अचीवमेंट ऑफ नर्मदा बचाओ आंदोलन। क्रिटिक्स ने इन्हों का बहुत ज़्यादा क्रिटिसिजम किया, क्योंकि उन्होंने डिमांड सी कि जे कंस्ट्रक्शन डैम की कंस्ट्रक्शन रोक दिता जाए तो देश की डेवलपमेंट की प्रोसैस न भी असी रोक रहे हाँ। एंड मोर ओवर लोगों जोड़ा वाटर तो उन्होंने इकोनॉमिक डेवलपमेंट होने वाली सी वह भी एकदम रुक ही जाएगी। सो क्रिटिसिजम भी होया जदों अलग अलग थावां तो इहदा क्रिटिसिजम जरूर होया, क्योंकि लोग चाहुंदे सी कि उहनां नूं क्लीन ड्रिंकिंग वाटर, इरीगेशनल वाटर ते उहनां दी इकोनॉमिक डेवलपमेंट होवे। सो ये सारी डेवलपमेंट एकदम ठप हो गई। सो सुप्रीम कोर्ट ने अपहेल्ड कर लिया गवर्नमेंट दा डिसीजन दैट गवर्नमेंट कैन नॉट स्टार्ट द कंस्ट्रक्शन ऑफ द डैम। वाइल ऑल्सो द सुप्रीम कोर्ट इंस्ट्रक्टेड टू इंश्योर प्रॉपर रिहैबिलिटेशन। एक पासे गवर्नमेंट ने डैम के कंस्ट्रक्शन नूं रोक दिता, जबकि दूसरे पासे उन्होंने इंस्ट्रक्शंस दित्तियां गवर्नमेंट की कि सारे लोगों की रिहैबिलिटेशन भी प्रॉपर वे दे नाल कीती जा सके। नर्मदा बचाओ आंदोलन इट कंटिन्यूड द सस्टेन्ड एजिटेशन फॉर मोर दैन 20 ईयर्स तक ये काम चलिया। एंड डेमोक्रैटिक स्ट्रैटेजी फॉलो किया, लोगों ने अपनी डिमांड्स पुट फॉरवर्ड करने के लिए। मोरओवर अपील की गई जुडिशरी दे विच एंड मोबलाइजेशन ऑफ सपोर्ट एट द इंटरनेशनल लेवल ते भी आवाज़ उठाई गई। पब्लिक रैलीज मूवमेंट द सपोर्ट दे विच चलाई गई। एंड रिवाइवल ऑफ द फॉर्म्स ऑफ सत्याग्रह टू कन्विंस पीपल अबाउट द मूवमेंट्स पोजिशन। कई तरह के सत्याग्रह भी चलाए गए ताकि लोगों को कन्विंस किया जा सके कि मूवमेंट की पोजिशन की है। एंड देयर आफ्टर इन द 90s नर्मदा बाय द एंड ऑफ 90s नर्मदा बचाओ दे इमर्ज दिस मूवमेंट। इट वॉज नॉट अलोन देयर दे इमर्ज मैनी लोकल ग्रुप्स एंड मूवमेंट्स दैट चैलेंज द लॉजिक ऑफ लार्ज सेल डेवलपमेंट प्रोजेक्ट्स इन देयर एरिया। बहुत ज़्यादा लोकल ग्रुप्स ने मूवमेंट्स भी नर्मदा बचाओ आंदोलन की हलाशेरी के करके इंडिया के स्टार्टअप हो गई, जिन्होंने डेवलपमेंट प्रोजेक्ट्स न अपने अपने एरिया अपोज किया, चैलेंज किया। सो अराउंड दिस टाइम नर्मदा बचाओ आंदोलन इट बिकेम अ पार्ट ऑफ लार्जर अलायंस ऑफ पीपल्स मूवमेंट। लोगों के मूवमेंट्स से एक बहुत बड़ा पार्ट बन गया। नाउ नैक्सट इज योर lessons from the popular movements. Popular movements तो सानू की lessons मिलते हैं। ये popular movements जेडे कि mainly they were ready, they came up to rectify some problems in the functioning of party politics and they became a integral part of our democratic system. And कई तरह के
पॉपुलर मूवमेंट्स ने दे ऑल्सो सजेस्टेड न्यू फॉर्म्स ऑफ एक्टिव पार्टिसिपेशन एंड दे ऑल्सो ब्रॉडेंड द आइडिया ऑफ पार्टिसिपेशन इन इंडियन डेमोक्रेसी. एक्टिव पार्टिसिपेशन आम लोगों की पार्टिसिपेशन मोर ओवर कुछ एरियाज दे विच जिमें कि सोशली डिसएडवांटेज्ड ग्रुप्स हैं, पुअर ग्रुप्स हैं, इकोनॉमिकली डिसएडवांटेज सेक्शंस हैं एंड सेक्शंस ऑफ द सोसाइटी फ्रॉम द मार्जिनल सोशल ग्रुप्स. इन्हों की अपलिफ्टमेंट लई इट शुड बी नोटेड दैट दीज ग्रुप्स दे मोबलाइज्ड दे पुट फॉरवर्ड द डिमांड्स ऑफ द पुअर सोशली एंड इकोनॉमिकली डिसएडवांटेज सेक्शंस ऑफ द सोसाइटी. Next came that awareness among the common citizens, especially Dalits and disadvantaged, and kai lokan de vich, sare lokan de vich, common citizens de vich, Dalits lokan, disadvantaged groups de vich awareness aa jandi hai in political movements to, popular movements de dwara, and it is a weapon in the democratic country. Non-violent roop de vich, sare collectively लोगों ने assertions कीतियाँ, they took out rallies, they protested in a very non-violent way. In the same way, Dalits and the disadvantaged groups of the society, they were also benefited. And moreover, जे सारे दे सारे movements की गल करिए, ये सारियाँ movements एक non-violent रूप दे विच सामने आईयाँ, they were well organized. बेशक पार्टी पॉलिटिक्स तो दूर सी, बट दे वर वैल ऑर्गेनाइज. लेकिन कुछ क्रिटिक्स ये कहते हैं कि इन्होंने मूवमेंट्स से करके गवर्नमेंट की डेली रूटीन का फंक्शन इंटरप्ट होया, द गवर्नमेंट प्लान्स देयर डेवलपमेंट प्रोजेक्ट्स दे वर स्लो डाउन. बट इन द एंड इफ यू टॉक अबाउट दीज पॉपुलर मूवमेंट्स दे हैव बेनिफिटेड द इंडियन सोसाइटी इकोनॉमिकली पोलिटिकली एंड सोशली. वन पॉइंट विच वॉज लेफ्ट दैट वॉज राइट टू इंफॉर्मेशन.